हेलो दोस्तों, फिर मैं आप लोगों के लिए बहुत ही खूबसूरत वीडियो लेके हाजिर हुआ हूँ। तो लास्ट तक देखिए दोस्तों। इसमें मैं आपको दिखा रहा हूँ एक चिड़िया जो कि बड़ी ही खूबसूरत आवाज़ निकाल रही है और खुदा ने उसको ये आवाज़ बहुत ही प्यारी बख्शी है। जो कि पहले आप लोग वीडियो देखिए। सुभान अल्लाह, खुदा की कुदरत आप देख सकते हैं, सुन सकते हैं। मेरी वीडियो देखने के लिए मुझे फॉलो करें, मुझे सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को शेयर करें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय।